नमस्कार, मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए इस वीडियो में हॉर्लिक्स का अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये जो है ये 1 केजी का हॉर्लिक्स है, चॉकलेट हॉर्लिक्स है। देखिए ये जो इसका जो फ्लेवर है ये चॉकलेट वाला है, देख सकते हैं। ये नीचे में फ्लेवर लिखा हुआ रहता है। तो यहाँ पर देखिए चॉकलेट डिलाइट फ्लेवर, देखिए यहाँ पर जो है ये फ्लेवर मिल जाता है इसका। तो ये 1 केजी का है। देखिए ये चॉकलेट वाला है, देख सकते हैं। ये सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाता है, जो इसमें जो मिलाया गया है इंग्रेडिएंट्स का पूरा डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाता है। देखिए उसके बाद जो है यहाँ पर देखिए ये सुपर वैल्यू पैक है, देख सकते हैं। यहाँ पर आपको प्राइस वगैरह मिल जाता है। प्राइस देखिए इसका जो है 450 है, लेकिन ये आपको लगभग ये आपको 350 में ये आपको मिल जाता है। रिलायंस का यदि आप बाय करते हैं सुपर स्टोर से, रिलायंस स्मार्ट सुपर स्टोर से यदि बाय करते हैं तो उसमें आपको 350 या 340 में आपको ये जो है 1 केजी वाला मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक्सपायरी वगैरह सारा चीज़ यहाँ पर दिया हुआ है, तो सब भी यहाँ पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाता है। तो इसको पहले जीएसके बनाती थी, अब जो है ये हिंदुस्तान यूनिलीवर इसको अब बनाता है हॉर्लिक्स को। देखिए ये जो है मैन्युफैक्चरर का यहाँ पर डिटेल्स आपको मिल जाता है सारा, देख सकते हैं। ये सारा डिटेल्स मिल जाता है। तो ये 1 केजी का पैक है हॉर्लिक्स, जो है ये चॉकलेट हॉर्लिक्स है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करके दिखाते हैं। ऐसे ही आपको ऑनलाइन भी जो है अवेलेबल हो जाता है ई-कॉमर्स साइट्स में, तो उसका लिंक हम आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से भी आप इसको ख़रीद सकते हैं। प्राइस 450 है, लेकिन ये आपको 350 में ये आपको मिल जाता है 1 केजी का। तो इसको अनबॉक्स करने के लिए यहाँ पर देखिए ये जो है इसका जो बॉक्स है इसको आप उखाड़ सकते हैं। देखिए ये जो है पेस्ट किया हुआ है, तो ये आपका निकल जाएगा। देखिए कुछ इस प्रकार से है ये। तो यहाँ पर देखिए ये जो है ये पन्नी का पॉच में आपको मिलता है। देखिए ये जो है कुछ इस प्रकार से आपको ये मिलता है, और ये जो है इसका बॉक्स हो गया, देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार से ये आपको मिलता है। तो ये देखिए ये पॉच में आता है आपको। तो इस पॉच में आप कट लगा के इसको आप निकाल सकते हैं। तो चलिए अभी अनबॉक्स करके आपको दिखाते हैं किस प्रकार से आपको चॉकलेट हॉर्लिक्स मिलता है, वो आपको दिखाते हैं। सकते हैं देखिए इस प्रकार से आप इसको निकाल सकते हैं। तभी आपको दिखाते हैं किस प्रकार से ये जो है चॉकलेट हॉर्लिक्स आपको मिलता है, वो दिखाते हैं। देखिए कुछ इस प्रकार से आपको ये मिलता है। तो इसका यदि यूज का बात किया जाए तो इसको कैसे यूज करना है, तो इसको आप दूध मिल्क के साथ में आप इसको मिला के पी सकते हैं। आप 2 टाइम ले सकते हैं, देख सकते हैं। डेली सर्व 20 ग्राम ट्वाइस ए डे। तो 2 बार इसमें आप इसको जो है ले सकते हैं, जो है सुबह शाम इसको आप पी सकते हैं। तो इसको आप मिल्क के साथ पीते हैं तो आपके लिए जो है ये बेटर रहेगा, अच्छा रिजल्ट इसमें आपको मिलता है, देख सकते हैं। तो इसी प्रकार से ये हॉर्लिक्स आपको मिलता है, देखिए चॉकलेट हॉर्लिक्स। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और इसी प्रकार वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।